यह हर जगह होता है, लाइब्रेरी में, घर पर, कहीं भी। यह अपने आप हो जाता है, बिना किसी वजह के, और कोई भी सच में नहीं जानता कि इसका रीजन क्या है। हम ऐसा क्यों करते हैं? कार में, ऑफिस में, कहीं भी। आखिर हम यॉर्निंग क्यों करते हैं? क्या यह ब्रेन को कूल करने के लिए है, या कोई सीक्रेट सोशल सिग्नल है, या फिर कुछ और वियर्ड रीजन? ये सिंपल एक्ट, यॉर्निंग, हमेशा से हमारे साथ है, लेकिन यही सिंपल एक्ट एक डीप बायोलॉजिकल मिस्ट्री और पजल छुपाए हुए है। Like, if you just yawned after watching this.